हेलो फ्रेंड्स, आकाश क्लासेस में आपका स्वागत है। मैं आकाश अपने यूट्यूब चैनल पर आप सभी भाइयों का स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग को पता है, मेरे यूट्यूब चैनल पर रोज़ एक नई वीडियो बनाई जाती है और आप लोग तक सही जानकारी पहुंचाने की कोशिश की जाती है। तो दोस्तों, आज भी मैंने एक वीडियो इलाहाबाद हाई कोर्ट टाइपिंग जो 25 टाइपिंग जो होनी है उससे संबंधित बनाई है। तो मैं आप लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि बहुत से कैंडिडेट की तरह तरह की इंक्वायरीज आ रही हैं, तो सारी ही इंक्वायरी मैंने पहले क्लियर की हैं और फिर मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। इसीलिए थोड़ा लेट बना रहा हूँ। आज 22 तारीख हो गई और मैं इस पे जब से एडमिट कार्ड आए हैं उससे पहले से ही कोशिश कर रहा हूँ ढूंढने की, और आज फाइनली मैं तब कुछ ढूंढ पाया हूँ कि क्लियरिटी क्या है। तो इसीलिए मैं आज ये वीडियो बना रहा हूँ और आप लोग को क्लियर चीज़ें बताना चाहूँगा। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपसे ये कहना चाहूँगा, अगर मेरे चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, लाइक जरूर करिएगा और वीडियो को अंत तक देखिएगा। तो दोस्तों देखिए, टाइपिंग होने वाली है जिसकी डेट आप सभी लोगों को पता है। टाइपिंग में दोस्तों कुछ चीज़ें जो नए फेरबदल हुए हैं, वो ये बिल्कुल सही बात है कि टाइपिंग अब सॉफ्टवेयर पे नहीं होगी। टाइपिंग मिलेगा आपको एक पेज जो इंग्लिश में 300 वर्ड और हिंदी में 250 वर्ड होंगे। आपको वो टाइप करना है, वो केवल इंग्लिश में 300 और हिंदी में 250 ही वर्ड मिलेंगे आपको। ये आप इसे ध्यान रखिएगा। ये मत सोचिए कि आप ज़्यादा टाइप करें या दोबारा उसी को टाइप करें, ऐसा कुछ भी नहीं है। 300 वर्ड इंग्लिश में, 250 वर्ड हिंदी में, जो आपको 10 मिनट में टाइप करने हैं और बिल्कुल सही टाइप करने हैं। अगर आप गलत टाइप करते हैं कुछ अक्षर तो आपके मार्क्स काटे जाएंगे। आप उसके लिए परेशान मत हो बिल्कुल भी। और बैक स्पेस की कोई भी इशू नहीं है। आप जितना चाहें, जैसे चाहें बैक स्पेस यूज़ कर सकते हैं। बस बैक स्पेस यूज़ करने के लिए मना इसलिए किया जाता है कि आपकी स्पीड कम होती है वहाँ पे। तो आप बैक स्पेस हो सके तो कम से कम यूज़ करें, क्योंकि आपकी स्पीड ज़्यादा रहे। बाकी आप बैक स्पेस जितना चाहें उतना यूज़ करें, कोई भी मनाही नहीं है। कोई भी नंबर नहीं काटे जाते हैं बैक स्पेस के, आप ये विशेष ध्यान रखिए। दूसरी बात दोस्तों, अब बात करता हूँ मैं कि आप लोगों ने बैक स्पेस की बात कर ली है कि आपका इशू था, और दूसरा आपका था पैसेज मिलेगा। ये भी एक आपको इशू था कि पैसेज मिलेगा कि सॉफ्टवेयर पे होगी, उस पर मैंने चर्चा कर ली। दूसरी बात अब आ रही है समस्या कि कुछ लोग कह रहे हैं कि डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं कि नहीं लेके जाने हैं। तो दोस्तों, ऐसा कहीं भी नहीं है कि आपको डॉक्यूमेंट्स ले करके जाने हैं। ऐसा कहीं भी उस एडमिट कार्ड में भी नहीं लिखा हुआ है। सिर्फ और सिर्फ आपको एडमिट कार्ड, आईडी और फोटो जरूर रख लीजिएगा दोस्तों। आईडी, फोटो, 3 से 4 फोटो रख लीजिएगा, और आईडी की फोटो कॉपी, ओरिजिनल आईडी, जितनी ओरिजिनल आईडी आपके पास हो वो जरूर रख लीजिएगा। और डॉक्यूमेंट्स के लिए अगर आपको समस्या लग रही है तो आप एक फोटो कॉपी रख सकते हैं बैग में। बाकी डॉक्यूमेंट्स लेकर नहीं जाने हैं क्योंकि चेक नहीं होते हैं। अगर ऐसा होता तो एडमिट कार्ड में ज़रूर मेंशन होती, और एडमिट कार्ड कभी भी डॉक्यूमेंट्स चेक नहीं हुए हैं तो आप बेफिक्र रहिए, एडमिट डॉक्यूमेंट्स चेक नहीं होंगे। ये 3 इशू थे तो जो मैंने आप लोगों को क्लियर कर दिए। बाकी आप सभी लोग टाइपिंग अब मन से करिए, टाइम बहुत कम रह गया है। और मैं आप सभी लोगों के लिए बेस्ट ऑफ लक बोलना चाहूँगा, क्योंकि आप बहुत अंतिम पड़ाव में हैं। इसके बाद आपका सिलेक्शन हो जाएगा। भगवान करे आप सभी लोगों की टाइपिंग निकले। थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों, थैंक यू।